बड़ा काट दी ने काट आज जाओ डालते 2-4 प्लेट तबोड़ आया बल्ला रखी कितने काट के ना पूरी ये हाल है ये। हाँ बड़ा कमरा है बैठने उठने के लिए। एंट्री इधर से होगी स्टार्ट। इधर हाँ गैलरी होगी। हाँ एक तो इधर से भी हो गया ना पौड़ियों से।